नमस्कार आपण मानक समस्त को माय लर्नर्स ट्यूब चैनल को स्वागत करुच्ची। देखंतु जो रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड अंडर रे नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी जो एनटीपीसी रो ग्रेजुएशन आउ अंडर ग्रेजुएट पोस्ट बाहर थिला तार एग्जाम जो हेतिला 2019 रे तार रिजल्ट आज बोर्ड अनुसार आसी जाइछि जोंटी कि ताकर जो स्टेज थिला लेवल 1 2 3 4 5 6 सेमिति सेही लेवल अनुसार किए को लेवल पई क्वालिफाई करछन ताको रोल नंबर भी आसरछि समस्ते देखिपारे कौ रोल नंबर कौटी अच्छी। तो चलो देखिए नोटिस कौन अच्छी। तो नोटिस टी सेंट्रल 2019 एनटीपीसी जो ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट पोस्ट पे रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड भुवनेश्वर तरफ शॉर्टलिस्टिंग ऑफ कैंडिडेट्स फॉर सेकंड स्टेज सीबीटी ऑन द बेसिस ऑफ फर्स्ट स्टेज कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो फर्स्ट स्टेज सीबीटी 1 होता कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट तार रिजल्ट को देखिकी जो मान को सीबीटी 2 पर सिलेक्ट कराई कैंडिडेट मानकर रोल नंबर ये लिस्ट अच्छी लेवल वाइज जो 6 लेवल थिला लेवल 6 पर्यंत। तो नंबर 1 the first stage computer based test CBT was conducted from 28th December 2020 to 31st July 2021 by Railway Recruitment Board for the post of NTPC against Centralized Employment Notice number 1 2019 जो NTPC ପାଇଁ आरतिला तार एग्जाम से विभिन्न पर्याय रे हेतिला। नंबर 2 the candidates bearing the roll number listed here in under have been provisionally shortlisted to appear in the second stage CBT जो माने सिलेक्ट हेचंती CBT 1 रे से माने CBT 2 ପାଇଁ सिलेक्ट हेचंती बोली से कहि दैचंती आ ताकर लिस्ट आई तळे दिया जाई अछि। The candidates have been shortlisted as per the merit in first stage CBT duly considering their order of preference for various posts ताकर various post ପାଇଁ जो प्रेफरेंस दिया हितला फॉर्म पकेला बेले से प्रेफरेंस अनुसार ताकर शॉर्टलिस्ट भी करा जाईछि। नंबर 4 candidates who are shortlisted for second stage CBT availing the reservation benefits of OBC PWD shall continue be considering only against OBC PWD for all subjects state of recruitment process. The subsequent shortlisting for document verification will be based on the performance of candidates in the second stage CBT and based on the performance candidates both second stage CBT and CBAT TST as applicable. जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपनकर हबो सेट सेकंड स्टेज सीबीटी परे हबो। सेपरेट सेकंड स्टेज सीबीटी आर कंडक्टेड फॉर ईच ऑफ द 7th सीपीसी लेवल नोटिफाइड नंबर लेवल 2 लेवल 3 लेवल 4 5 एंड 6 लेवल 2 3 4 5 6 पई सेपरेट सेकंड स्टेज सीबीटी हबो बोली से मेंशन कर देछथि। ऑल पोस्ट फेलिंग व्हिच सेम लेवल सीबीसी विल हैव ए कॉमन सेकंड स्टेज सीबीटी तर आउ जों रही गला लेवल 1 आउ गोटे रही गला जो आउ सब तो अछि से सब ताकर कॉमन सीबीटी सेकंड स्टेज हबो। The second stage CBT for the post under each level for the provisionally qualified candidate is tentatively scheduled from 14 February 2022 till 18 February 2022 ताले जो सेकंड स्टेज सीबीटी हबो सेटा 14 फरवरी 2022 रु 18 फरवरी 2022 भीतर हबो बोली भी आउ थरे से मेंशन कर दैचंती। ठीक अछि। All these candidates will be advised through official website RRB SMS element download their exam city information about 10 days prior to the second CBT जो सेकंड सीबीटी हबो 14 फरवरी रु 18 फरवरी तार 10 दिन पूर्व ताको मेल को किबा वेबसाइट रु सेमानकर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर दे बोली कहिसंती। Candidates can view their individual scores and their qualifying status for second CBT by logging in through the link provided in the official RRB duly and registration number and date of birth. On login, candidates can also see their question paper in which he or she has appeared along with the correct answer marked among the four options. ताले कहउजंती कैंडिडेट माने सेमानकर इंडिविजुअल स्कोर देखि परिबे फॉर सेकंड स्टेज सीबीटी पई देखि परिबे बा लॉगिंग इन सेमानकर ऑफिशियल वेबसाइट जो आरआरबी अछि सेट रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ देखि लॉगिन करके देखि परिबे एवं सेमान ताकर निजरो रेस्पॉन्स कोन देइचंती तारे भी देखि परिबे। द कैंडिडेट्स फॉर ऑफ ऑल द क्वालिफाइड कैंडिडेट्स फॉर सेकंड स्टेज CBT is purely provisional and is liable to be cancelled at any stage of recruitment of thereafter. এটা provisionally stacket will be cancel हेई पारे in case of any consistency deficiency in the data furnished or any malpractice on part of the candidate coming to the notice of the RRB यदि किसी notice सेमति आसेला malpractice हेतिबार। It may be noted that merely calling a candidate for second CBT does not entitle him or her in any way to an appointment. Second CBT देबे माने परीक्षा चाकरी हेगला बोली सेटा कहिबे नाही। While every care has been taken in preparing the list of candidates qualifying for second stage CBT, RRB reserves the right to rectify an inevident error or typical preparing mistakes. प्रिपेयर करचंती किछि एरर हेले ताकू प्रिंटिंग से माने मिस्टेक रे करेक्शन करिवे बोली भी कहछन। RRB regrets inability to entertain any correspondence from unsuccessful candidates. Candidates are advised to regularly visit RRB website को visit करा ପାଇଁ कहाइछि। The roll number for the provisionally qualified candidates for second CBT are arranged horizontally in ascending order and not in order of merit जो मेरिट रे ताकर सेटा कराइनी ascending order roll number दिया जाइछि बोली कहउछि। Important
बियर ऑफ टॉट्स हुम ए मिसगाइड जो मिसगाइड करछंती सेमान को दूर रहबा ପାଇଁ कहाइछि रोल नंबर फॉर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट फॉर 7 पीएस लेवल असेंडिंग ऑर्डर नॉट इन मेरिट लिस्ट जो आपन को से कहिथिले जो लेवल अनुसार अछि जो मानकर सेकंड स्टेज सीबीटी अलग अलग लेवल हो माने लेवल 2 3 4 5 और 6 से सब पोस्ट ପାଇଁ 7th CPC ସେମାନଙ୍କର ରୋଲ ନମ୍ବର ଏଠି ଆସିଛି ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲେଭେଲ ଅନୁସାରେ ଅଲ୍ ପୋଷ୍ଟ ଫେଲିଂ ୱିଦିନ୍ ସେମ୍ ଲେଭେଲ ଅଫ୍ 7th CPC ୱିଲ୍ ହେଭ୍ କମନ୍ ଏଇ ପିଲାମାନଙ୍କର ଗୋଟେ କମନ୍ CBT ଟେଷ୍ଟ ହବ ଲେଭେଲ 1 କୁ ଛାଡ଼ି ଦେଇକି 2 3 4 5 6 ପିଲାମାନଙ୍କର ରୋଲ ନମ୍ବର ଏଠି ତଳେ ଦିଆଯାଇଛି ଯେଉଁମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଏଇଟାକୁ ପିଡିଏଫରେ ପାଇବା ପାଇଁ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନରେ ମୋର ଟେଲିଗ୍ରାମର ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି ମୁଁ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ ଟେଲିଗ୍ରାମରେ ଦେଇଦେଇଥିବି ଏଇ ପିଡିଏଫଟି ସେମାନେ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବେ ଆଉ ନିଜ ନିଜ ବୋର୍ଡରେ ଯାଇକି ଦେଖି ଦିଅନ୍ତୁ ନିଜର ରୋଲ ନମ୍ବର ସେଠି ଆସିଛି କି ନାହିଁ ଧନ୍ୟବାଦ।